मंगो दुआ के शाला इंजदा नसीब होवे। मंगो दुआ के शाला इंजदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और बुजुर्गों नाज़रीन, तुहाडे सामने अगली वीडियो दे नाल हाज़र हां। ਤੁਸੀਂ देख रहे हो कि ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਰਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਦਲਫਲ ਕਰਵਾ ਕੇ ਨਾ ਪਸਵਾ ਕੇ ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਲਾ ਤੇ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਚੀਜ਼ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਬੂਟੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਜੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੜੀ ਬੂਟੀਆਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਮਰਕਬ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਉਹ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਔਰ ਉਸ ਦਾ ਨਾਲ ਵਜ਼ਨ ਵੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਚ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਚੀਜ਼ ਸ਼ਾਮਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦਾ ਇੰਨਾ ਕੋ ਅੱਛਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਮਾਲ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ। ਗਲੇ ਦੀ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਲਾ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਔਰ ਖਾਂਸੀ ਵਾਸਤੇ, ਪੁਰਾਣੇ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣੀ ਖਾਂਸੀ ਵਾਸਤੇ, और दिमाग की हर किस्म की रतौबत वास्ते बहुत ही आला चीज़ है। यानी कि इन्ना को अच्छा है, जिन्नी को तारीफ की जाए उन्नी थोड़ी है इन्ना को। और ये मैं पहले भी तुहानू वीडियो बना के दे चुका और ऐतकी इहदे चीज़ों का मजीद इजाफा किया है तो वह तुहानू मैं दिखाना। सब तो पहले नंबर पर जनाब इहदे लसूड़ियाँ ने, और वो लसूड़ियाँ जड़ियाँ ना उनका वजन है जी, यानी कि मैं जड़ा बनाया तुसीं अपने हिसाब नाल, जड़ा भी कोई दोस्त अगर बनाना भी चाहता अपने हिसाब नाल बना लेगा। बहरहाल जड़ा मैं वजन रखा तुहाडे सामने ये है जी लसूड़ियाँ 1.25 किलो, अगे असलुल सौस 1.25 किलो, गुल नीलोफर 100 ग्राम, गुल गाउजबान 100 ग्राम, गुल बर्ग बनफशा 100 ग्राम, बरशाशा 100 ग्राम, और जूफा 100 ग्राम, और अंजीर 100 ग्राम, और इनके तो अलावा जनाब कुल्फा 100 ग्राम, अनाब 100 ग्राम, अगे जनाब खतमी 100 ग्राम, और अगे जनाब नहीं खतमी जी वो एक पाइया करनी है यानी कि 250 ग्राम। अगे जनाब खबाजी वो भी 250 ग्राम। अगे जनाब बरगे बांसा 100 ग्राम, और इस तो अलावा जनाब काकड़ सिंगी 100 ग्राम, और गुल सुरख ईरानी 250 ग्राम। अगर जनाब बरग रिहान 100 ग्राम, ते अगे अबरेशम जिहड़ा कि तुसीं देख रहे हो सामने यह चीज़, क्योंकि इनू मैं इस वजह तो विच शामिल नहीं किया सी पछाण वास्ते कि इस दे अंदर कीड़ा हुंदा है। जिस तरह कि मैं तुहानू दिखाना आ देखो, असीं इनू कट के ना इनू खाली किया, इहदे कीड़ा कट के अलग बाहर सड़ दिता है। ठीक है ना, इस वजह तो मैं इनू इहदे विच शामिल नहीं किया गा क्यों अबरेशम जिहड़ा ना ये कीड़ा बनाता है तो इन्हों फिर कीड़ा कट के अलहदा कर दिता। इन्हें सारे कट के वेखो ना, कटे हुए ने सारे कट के इन्हों साफ करके तो शामिल किया है। और ये अबरेशम जिहड़ा ना ये है 25 ग्राम। और इस तरह अबरेशम तो अगे जनाब सुंड वो 50 ग्राम, ते अगे जनाब फिलफिल दराज 50 ग्राम, तो इनके तो अगे जनाब
ਜੜ ਪਾਨ ਉਹ 50 ਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਰਗੇ ਤੰਬੋਲ 50 ग्राम और गुल बनाना 50 ग्राम और ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਇਹਦੇ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜੋਹਰੇ ਮੌਜ਼ ਔਰ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਲੁਆਬ ਕੱਢ ਲਵਾਂਗੇ। ਜੋਹਰੇ ਮੌਜ਼ ਔਰ ਜੋਹਰੇ ਤਨਕਾਰ ਉਹ ਅਸੀਂ ਬਾਅਦ ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਔਰ ਫਿਲਹਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਚ ਪਾਣੀ ਪਾਣੇ ਆ। पानी पा के जनाब वो तुम दिखाने। हाँ जी बर्गर तंबोल पाता है तो हम पानी भी शामिल कर देने। जितना कि तुम देख रहे हो नलका चल रहा है क्योंकि बर्गर तंबोल जरा ना बाद शामिल किया। माशाल्लाह माशाल्लाह जबरदस्त। देखो इनू उबाला हो रहा। 2 दिन भिजा रहा। 2 दिन तो बाद असीं इनू चुल्हे ते रखिया सी ते जबरदस्त इनू हल्की अग ते उबाला पाया ताकि जड़ी बूटियां दा रिजल्ट जिहड़ा ना वो जबरदस्त रहे। बहुत ही आला तो खुशबू भी बड़ी अच्छी है। ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਰੱਖ ਰਹੇ ਕਿ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਪੱਕ ਰਿਹਾ ਹਲਕੀ ਆਂਚ ਤੇ। और हल्की आंच ते पकाना बेहतर है। और इस नूं असीं हुण थोड़ी देर होर पकावांगे और फिर असीं बंद कर देंगे। हाँ जी माशाल्लाह देखो इनू असीं अच्छी तरह पका लिया, बल्कि इनू 2-3 दफ़ा पकाया और काम देखो कितना ज़बरदस्त हो गया, गाढ़ा हो गया। ये देखो अजे भी देखो धुआं निकल रहा। अज इनू टोटल जड़ा ने प्रोसेस जड़ा चलता पे 5वां-6वां दिन हो गया। लिहाजा हुण असीं इनू जड़ा ना इहदा लुआब जड़ा अलहदा करने आ, इनू छानने आ और छानन तो बाद दिखाने तुहानूं। हाँ जी माशाल्लाह माशाल्लाह देखो काफ़ी टाइम लग गया साडा ते इह जड़ा फोक इहदा बिल्कुल देखो खाली हो गया, निचोड़ दिता सारी जड़ी बूटी दा। और माशाल्लाह देखो असीं इहदा रोब जड़ा ना सारा लुआब कढ लिया और इनू असीं कम अज़ कम 3 घंटे जड़ा ना वो इस तरह ही पिया रहेगा। बल्कि अगर 3 घंटे तो ज़्यादा हो जाए, यानी कि हो सकता हूँ इस टाइम शाम दी अज़ानां हो गई ने तो इनू असीं सुबह तक जड़ा ना इस तरह पिया रहेगा। तो उस तो बाद अच्छी तरह इहदा मुकत्तर हो जाएगा और इसनू फिर असीं जड़ा ना इहदा अगला मरहला शरबत की तैयारी करांगे। मुकत्तर बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा, बहुत सोहना निकलिया। इंशाल्लाह फिर तुहानूं दिखावांगे दोबारा। जी बिल्कुल असीं इहनू जड़ा नितार के रखिया सी तकरीबन 24 घंटे हो गए ने, बहुत ज़्यादा अच्छा मुकत्तर निकलेगा। बिस्मिल्लाह देखो नीचे मट्टी जी ना लगी हुई है, यानी कि मट्टी सारी नीचे बैठ गई और मुकत्तर बिल्कुल बेहतरीन साफ हो गया। और इसनू हुण असीं जड़ा चुल्हे ते रख के इहदी पकाई करने आ। माशाल्लाह माशाल्लाह
ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਉਬਾਲਾ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕੁਆਮ ਨੂੰ। ਔਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਚੀਨੀ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਵਜ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਸਾਰਾ ਦੱਸਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਉਬਾਲਾ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗਾ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚੀਨੀ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹਦੀ ਮੈਲ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹਲਕੀ ਜਿਹੀ ਅਸੀਂ ਟਾਟਰੀ ਦਾਣਾ ਲਾਵਾਂਗੇ, ਬਲਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਲਾ ਦੇਣੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਬਾਲਾ ਤਾਂ ਆਇਆ ਹੋਇਆ। सिर्फ 1 चम्मच, मगर भी बहुत ज़्यादा नहीं है, नॉर्मल। और जिस तरह ही इनकी पकाई शुरू हो जाएगी और इसी तरह ही सारा बिल्कुल मैल उत्ते आ जाएगी। हाँ जी माशाल्लाह वो पक रहा सी, लेकिन यह है कि इन्नी मैल इस वजह तो नहीं हैगी कि साडा मुकत्तर जिहड़ा सी ना बेहतरीन साफ हैगा सी। और हुण असीं इहदे च 3 चम्मच जिहड़े ने ओह है जोहरे मौत ते तीन तो बल्कि एक मिनट माशाल्लाह बड़ी मुश्किल नाल असीं कंट्रोल कीता इहनूं। और हुण काफ़ी हद तक साडा जिहड़ा ना शरबत तैयार हो गया। तो हुण असीं बस अनकरीब चुल्हा बंद कर देंगे। और इस तो पहले असीं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जोहरे तनकार जिहड़ा ना वो इहदे शामिल कर देने आ। 3 चम्मच भर के जोहरे तनकार दे शामिल कीते ने। और इस दे नाल ही हुण सोडियम बेंजोएट साढ़े को 1 चम्मच है वो असीं शामिल कर दिता है। और इसनूं असीं हुण अच्छी तरह हिला देने आ। और उस तो बाद 5 मिनट इहनूं सिर्फ असीं जिहड़ा ना वो हल्की आंच ते पकावांगे ताकि अच्छी तरह मिक्स हो जाए। पाँच मिनट तो बाद असीं चूल्हा बंद कर देंगे। देखो मिक्स हो गया, बस 5 मिनट सिर्फ इन्हूं पका के तो फिर उससे ठंडा होने का इंतजार रखांगे। हाँ जी माशाल्लाह देखो जी इन्हूं रखिया सी तकरीबन 12 घंटे हो गए ने पिया होया सी। हुण ठंडा हो गया बिल्कुल। और ठंडा होने तो बाद इन्हूं बड़े आराम दे नाल सुकून दे नाल इहनूं छाना के असीं डबल मलमल दा कपड़ा लिया। डबल मलमल दे कपड़े दे उत्ते इहनूं जिहड़ा ना वो पाने आ बड़े आराम दे नाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यानी कि इन्हूं इस तरह असीं और बहुत ज़बरदस्त बनाया शरबत अच्छा। माशाल्लाह इन्हूं असीं हुण कपड़े चों छान लिया, बहुत ज़बरदस्त वधिया हो गया। और इन्हूं असीं हुण जिहड़ी है ना पैकिंग करने आ बोतलां दी और पैकिंग करके फिर तुहानूं दिखाने आ। माशाल्लाह माशाल्लाह देखो असीं ये तैयार कर लिया। हर्बल का बिल्कुल क्लीयर हो गया, पैकिंग कर दी जिस तरह तुसीं देख रहे हो। और इहदे बहुत ही अच्छे तो बहुत ही ज़बरदस्त ते बड़े आला फायदे ने।
ਹਰਬਲ ਕਫ, ਹਰਬਲ ਕਫ गले वास्ते भी बेहतरीन चीज़ है और सांस वास्ते बेहतरीन बड़ी आला चीज़ है और फेफड़ियां वास्ते भी बेहतरीन चीज़ है। और जिन्ने भी अगर सांस की तंगी होवे, बलगम का जमात जिन्ना भी ज़्यादा होवे, पुराने तो पुराना होवे, इंशाअल्लाह इहदे नाल ठीक हो जाता है। और इस दे विच जिस तरह तुसीं देखिया कि असीं एक जोहरे मौत शामिल किया, जिन्हों बनाद्या कम अज कम साडा 1 साल लग गया। इन्ना अच्छा वो फार्मूला है और वो फार्मूला जोहरे मौत का इहदे पहली दफ़ा शामिल किया है। और इस तो इलावा जड़ा ना इहदे बरगे तंबोल का जोहर जड़ा ना वो भी पहली दफ़ा शामिल किया है। तो ये बहुत ही आला फार्मूला है। और ये असी हालांकि साडी वीडियो पहले भी पई हुई है, लेकिन ऐतकी इहदे इस दफ़ा एक आइटम शामिल की सी नवीं। मैं कहा चल ये भी जड़ी ना वीडियो बना के इन्हां नूं दिखा देना। वैसे तो यह शरबत साडे कोल हर वक्त अवेलेबल हुंदा है, मौजूद होंगे, इस वजह तो कि इनका रिजल्ट ही इन्ना अच्छा है, इनकी तारीफ ही इन्नी ज़्यादा है कि ये वाकई तारीफ के काबिल है। हत्ता कि इतों तक कि अगर सांस की यानी कि किसी को दमे की प्रॉब्लम हो, इसनों कम अज़ कम 3 माह मुसलसल इस्तेमाल करे, इंशाअल्लाह इहदे नाल वो भी मसला जड़ा ना वो ठीक हो जाता है। मैं उम्मीद करना कि मेरे दोस्तों भरावां नूं वीडियो अच्छी लगी हुई होगी। इन्हूं तुसीं लाइक करियो, शेयर करियो और शेयर करना सदका जारिया है। शेयर करो और चैनल नूं सबसक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। इंशाअल्लाह अगली वीडियो नाल फिर मिलांगे। इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गए बदे